ਅੱਜ ਸਕਾਈਰੌਕ ਸਿਟੀ ਵੈਲਫੇਅਰ ਸੋਸਾਇਟੀ ਸੈਕਟਰ 111 ਅਤੇ 112 ਦੇ ਮੈਂਬਰਾਂ ਵੱਲੋਂ ਗਮਾਡਾ ਅੱਗੇ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਰੋਸ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ। ਮੀਡੀਆ ਸਾਹਮਣੇ ਆਏ ਸਕਾਈਰੌਕ ਸਿਟੀ ਦੇ MD ਨਵਜੀਤ ਸਿੰਘ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਅਤੇ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਇੰਚਾਰਜ। ਸਕਾਈਰੌਕ ਸਿਟੀ ਵੈਲਫੇਅਰ ਸੋਸਾਇਟੀ ਸੈਕਟਰ 111 ਅਤੇ 112 ਦੇ ਮੈਂਬਰਾਂ ਵੱਲੋਂ ਗਮਾਡਾ ਅੱਗੇ ਰੋਸ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਮੈਂਬਰਾਂ ਵੱਲੋਂ ਗਮਾਡਾ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਅਤੇ ਸਕਾਈਰੌਕ ਸਿਟੀ ਦੇ MD ਨਵਜੀਤ ਸਿੰਘ ਉੱਤੇ ਕਈ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੇ ਦੋਸ਼ ਲਗਾਏ ਗਏ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸਕਾਈਰੌਕ ਸਿਟੀ ਦੇ MD ਵੱਲੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕੀਤੇ ਵਾਅਦੇ ਪੂਰੇ ਨਹੀਂ ਕੀਤੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਪੈਸੇ ਲੈ ਕੇ ਸਮੇਂ ਸਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਲਾਟ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੇ। ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜੰਮ ਕੇ ਨਾਅਰੇਬਾਜ਼ੀ ਕੀਤੀ ਅਤੇ ਪੁਲਿਸ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਤੇ ਮਿਲੇ ਹੋਣ ਦੇ ਦੋਸ਼ ਲਗਾਏ। ਸੁਸਾਇਟੀ ਮੈਂਬਰਾਂ ਵੱਲੋਂ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ SSP ਮੁਹਾਲੀ ਨੂੰ ਇਨਸਾਫ਼ ਦੀ ਮੰਗ ਕਰਦਿਆਂ ਮੈਮੋਰੈਂਡਮ ਸੌਂਪਿਆ ਗਿਆ। ਉੱਧਰ ਅੱਜ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਸਕਾਈਰੌਕ ਸਿਟੀ ਦੇ MD ਨਵਜੀਤ ਸਿੰਘ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਅਤੇ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਇੰਚਾਰਜ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਮੀਡੀਆ ਸਾਹਮਣੇ ਆਏ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਪ੍ਰੈਸ ਵਾਰਤਾ ਕਰਕੇ ਆਪਣਾ ਪੱਖ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ। ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਸਕਾਈਰੌਕ ਸਿਟੀ ਵੈਲਫੇਅਰ ਸੋਸਾਇਟੀ ਦੇ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਇੰਚਾਰਜ ਰਵੀ ਤਿਆਗੀ ਨੇ ਇਸ ਸੰਬੰਧੀ ਮੀਡੀਆ ਨੂੰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੰਦੇ ਹੋਏ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਹ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਹੀ ਸਕਾਈਰੌਕ ਸਿਟੀ ਵੈਲਫੇਅਰ ਸੋਸਾਇਟੀ ਵਿੱਚ ਬਤੌਰ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਇੰਚਾਰਜ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ ਅਤੇ ਸਕਾਈਰੌਕ ਸਿਟੀ ਵੱਲੋਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਮੈਂਬਰ ਨਾਲ ਕੋਈ ਧੋਖਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਸਿਰਫ ਕੁਝ ਸ਼ਰਾਰਤੀ ਲੋਕ ਮੈਂਬਰਾਂ ਨੂੰ ਭੜਕਾ ਰਹੇ ਹਨ ਜੋ ਸਾਰਾ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਖਰਾਬ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਵਿੱਚ ਹਨ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸਕਾਈਰੌਕ ਸਿਟੀ ਦੇ ਰੇਟ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਕੁਝ ਭੂਮਾਫੀਆ ਟਾਈਪ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਸਭ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸੋਸਾਇਟੀ ਅੱਜ ਵੀ ਆਪਣੇ ਵਾਅਦੇ 'ਤੇ ਪੂਰੀ ਉਤਰਨ ਲਈ ਤਿਆਰ ਹੈ। ਲੋਕ ਆਪਣਾ ਬਕਾਇਆ ਪੈਸਾ ਦੇ ਕੇ ਆਪਣੇ ਪਲਾਟਾਂ ਦੇ ਪੋਜੈਸ਼ਨ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹਨ। ਉਹਨਾਂ ਸੋਸਾਇਟੀ ਦੇ ਮੈਂਬਰਾਂ ਦੇ ਇਲਜ਼ਾਮਾਂ ਨੂੰ ਨਕਾਰਦੇ ਹੋਏ ਕਿਹਾ ਕਿ ਭਾਵੇਂ MD ਜੇਲ੍ਹ ਅੰਦਰ ਹਨ ਪਰ ਉਹ ਅਤੇ MD ਦੇ ਬੇਟੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਮੈਂਬਰਾਂ ਦੇ ਸੰਪਰਕ ਵਿੱਚ ਹਨ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹਨ। AKS ਨਿਊਜ਼ ਲਈ ਮੋਹਾਲੀ ਤੋਂ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਨਾਲ ਜਗਮੋਹਨ ਸੰਧੂ ਦੀ ਰਿਪੋਰਟ। प्रधान है इससे गमाडा सारा और यहाँ की पुलिस टोटल इससे मिली हुई है। हमने इसने जो साइड पर भी तारा तोड़ दिया था गमाडा की सील लगाने के बाद, हमने एप्लीकेशन गमाडा में दी थी कि इसका FIR करो। गमाडा की सील लगाने के बाद इसने तारा कैसे तोड़ दिया, उसके बाद गमाडा ने कोई कार्रवाई नहीं की, पुलिस ने कोई कार्रवाई नहीं की। वेलफेयर सोसाइटी लक्ष्मी सिंह ने अपने घर में बैठ के एक सोशल वेलफेयर सोसाइटी बनाई, उन्हें ये लोगों को भरोसा दिता कि असी नो प्रॉफिट नो लॉस से ਇਹ ਸੋਸਾਇਟੀ ਜ਼ਮੀਨ ਅਕੁਆਇਰ ਕਰਕੇ ਲੈ ਕੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਸਸਤੇ ਪਲਾਟ ਰਹੇਗੀ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਡਿਵੈਲਪਰ ਆ ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਲੁੱਟ ਰਹੇ। ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਸੋਸਾਇਟੀ ਹੈ ਸਾਡੀ ਸੋਸਾਇਟੀ ਹੈਗੀ ਇਹ ਵੈਲਫੇਅਰ ਸੋਸਾਇਟੀ ਹੈ, ਇਹ ਨੋ ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਨੋ ਲੋਸ 'ਤੇ ਕੰਮ ਕਰੇਗੀ। ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਗਮਾਡਾ ਤੋਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਲਾਇਸੈਂਸ ਹੈ, ਪ੍ਰਮੋਟਰ ਦਾ ਲਾਇਸੈਂਸ ਲੈ ਲਿਆ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਗਮਾਡਾ ਦੇ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਪੈਸੇ ਦੇ ਕੇ, ਅਤੇ ਹਾਲਾਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਪਾਸਟ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਤਜਰਬਾ ਹੈ ਨਹੀਂ ਸੀ ਬਿਲਡਿੰਗ ਦਾ, ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ 'ਤੇ ਪ੍ਰਮੋਟਰ ਦਾ ਲਾਇਸੈਂਸ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਲਿਆ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਾਸਟ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵੀ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਕੰਪਲੀਟ ਨਹੀਂ ਕਰਿਆ। ਗਮਾਡਾ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਨੇ ਵਿਦਾਊਟ ਵੈਰੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਕਿਸੇ ਉਸ ਪੜਤਾਲ ਤੋਂ ਇਸ ਸੋਸਾਇਟੀ ਨੂੰ ਲਾਇਸੈਂਸ ਦੇ ਦਿੱਤਾ, ਜਿਹਦਾ ਕਿ ਪਿਛੋਕੜ ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਬਿਲਡਰ ਦਾ ਹੈ ਨਹੀਂ। ਉਹਦਾ ਰਿਜ਼ਲਟ ਹੋਇਆ ਗਮਾਡਾ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਨੇ ਪ੍ਰਮੋਟਰ ਤੋਂ ਜਦ ਇਹਨੂੰ ਲਾਇਸੈਂਸ ਮਿਲ ਗਿਆ, ਇਹਨੇ ਗਮਾਡਾ ਦੀ ਵੈਬਸਾਈਟ 'ਤੇ ਇਹਨੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨਾਲ ਐਗਰੀਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਪੈਸੇ ਦੇ ਕੇ ਐਗਰੀਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਉਹ ਨਾਲ ਕਾਗਜ਼ ਲਗਾ ਕੇ ਅਤੇ ਲਾਇਸੈਂਸ ਲੈ ਕੇ ਉਹਦੇ ਬੇਸ 'ਤੇ ਉਹ ਗਮਾਡਾ ਦੀ ਵੈਬਸਾਈਟ 'ਤੇ ਪਾਤਾ ਅਤੇ ਅਖਬਾਰਾਂ 'ਚ ਐਡਵਰਟਾਈਜਮੈਂਟ ਦੇ ਤੀ ਕਿ ਸਸਤੇ ਪਲਾਟ ਅਸੀਂ ਇੰਨੇ ਰੇਟ 'ਤੇ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਕਿਉਂਕਿ ਪਾਸ ਹਮ ਵੇਟ ਕਰ ਰਹੇ ਕਿ ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਲੇਕਿਨ ਕੁਛ ਰੀਜ਼ਨ ਕਰਕੇ ਅਭੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਸੋਲਵ ਨਹੀਂ ਹੋ ਪਾ ਰਹੀ। ਆਪਕੋ ਪਤਾ ਮੇਰੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਜੀ ਵੀ ਜੇਲ੍ਹ ਕੇ ਅੰਦਰ ਹੀ ਹੈ। तो हम सिर्फ आप लोगों से आपसे रिक्वेस्ट ये करते हैं, क्योंकि एक मीडिया एक ऐसी चीज़ है जो कि एक चाहे बंदा
पॉलिटिकल हो चाहे पैसे वाला ना हो, लेकिन एक मीडिया एक ऐसी चीज़ है जो एक आम बंदे को की भी आवाज़ भी बंदों के सामने सबके सामने ला सकती है। हम सिर्फ आप लोगों से रिक्वेस्ट करते हैं कि जो हमारी सही आवाज़ है, हम ये नहीं कहते कि आप किसी को गलत बोलो या नहीं, हम सिर्फ हमारी जो सही आवाज़ है हम अपने मेम्बरों के सामने लेके जाना चाहते हैं। अभी हम अपने मेम्बरों से सभी से रिक्वेस्ट करते हैं कि कोई भी बात है, एक हमारी सोसाइटी एक फैमिली है, हम एक बिल्डर नहीं है, हम एक सोसाइटी है, फैमिली एक हमने फैमिली स्टार्ट की थी। अगर फैमिली में भी कहीं भी लड़ाई झगड़ा भी हो जाता है, वो एक आपस में बैठ के सोल्यूशन निकालते हैं, ना कि कोर्ट कचहरी के अंदर। कोर्ट कचहरी के अंदर तो काफ़ी मसले आज से पहले कितने पहले बिल्डरों के चल रहे हैं, सभी चलते ही आ रहे हैं। हमारे पास सोल्यूशन है, हम लोग गलत नहीं है। अभी जैसे नवजीत सिंह के ऊपर इल्ज़ाम लग रहे थे वो फ्रॉड है या उन्होंने गलत किया, अगर वो गलत करते तो वो आज यहाँ पर स्टैंड ना करते, हम लोग आप लोगों के सामने नहीं आते, हम लोग भी कहीं ना कहीं निकल जाने थे। तो हम लोग सही हैं, कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से कहीं भी हो जाती है, एक फैमिली के बीच में दो भाइयों के बीच में भी मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाती है, वो एक मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट हो चुकी है, हम चाहते हैं कि वो क्लियर हो। उसके लिए मेंबर हमसे आके मिले, कोई भी प्रॉब्लम है किसी मेंबर को, ऐसी बात नहीं है कि हमारे पास कोई चीज़ नहीं है, है हमारे पास 75 एकड़ लैंड की हमारे पास CLU है, 25 एकड़ लैंड हमारे पास ऑलरेडी कब्जे में है जिसकी NOCs है हमारे पास, 7.5 एकड़ की रजिस्ट्री है जो कि 25 एकड़ का प्रोजेक्ट पास करने के लिए एक कमाडा के शहर से होनी चाहिए जो मैंडेटरी होती है वो हमारे पास। आपके पास सारा कुछ है, उसके बावजूद भी मतलब कि वो लोग कुछ लोग इसमें मतलब कि आज ही धरना प्रदर्शन हो रहा है उसको जी, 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 क्या समझते हो सर? देखो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं, एक मिसअंडरस्टैंडिंग है, हम लोग कहते हैं हमारे पास वो चीज़ है, कुछ मेंबर्स लेट होने की वजह से प्रोजेक्ट लेट हुआ है, उसका भी एक रीज़न है। रवि जी, मिसअंडरस्टैंडिंग की जो बात है, एक पर्सन को होगी, दो पर्सन को होगी, तीन को होगी, लेकिन इतनी बड़ी तादाद में अगर लोग दबे दे रहे हैं तो उनके पीछे कुछ ना कुछ का रीज़न होगा, उसके लिए आप क्या कहेंगे? मैम देखो इसमें कुछ ना भूमि माफ है जिसको कहते हैं कि जो एक हम लोगों ने जो सोसाइटी ने इतने लोएस्ट रेट पर प्लॉट निकाले थे, कहीं ना कहीं वो रीज़न हो सकता है। क्योंकि कभी आपके जो रेट है और उनके रेट का कितना फर्क है? सर 3 गुना फर्क है। हम लोगों ने 6,000 रुपये गज से प्लॉट स्टार्ट किए थे और उस टाइम तो मार्केट बूम पॉइंट पे थी, उस टाइम मार्केट में 25-30 हज़ार रुपये रेट था। आज भी मार्केट लोएस्ट है, सभी को पता है। आज भी हमारे रेट जो लास्ट रेट थे वो 10,000 पे प्लॉट सेल हुए थे, 10, 12, 13। रीसेल नहीं मैं कह सकता, रीसेल कितने का किए बंदों ने वो नहीं मैं कह सकता, सोसाइटी की साइड से 10 to 12,000 लास्ट सेल हुई थी। तो अभी तक फ्रंट पे नहीं आया कोई भी ऐसा, लेकिन देखो हर एक बंदा जिसको कहीं ना कहीं कोई प्रॉब्लम होती है। मुझे जो सतनाम राहुल जी हैं जिन्होंने एक बैनर के नीचे इतना सारा कुछ लोगों को इकट्ठा करके SSV ऑफिस आज जाने की तैयारी कर रहे हैं जी, क्या उसमें आपको लगता है कि सतनाम राहुल जी ने कहीं पर आपकी सोसाइटी में फ्लैट बुक कराया हुआ या प्लॉट लिया हुआ है? नहीं, आपके रिकॉर्ड में सर सतनाम राहुल जी का नहीं मैं कह सकता। आप प्रोजेक्ट नेम नहीं पता ना, रिकॉर्ड तो एक्चुअली हमारा ऑफिस सील है, ठीक है, रिकॉर्ड सारा उसके अंदर बंद है, ठीक है, तो ऐसे एग्जैक्ट नहीं बता सकता, लेकिन हाँ अगर मैं फेस बाई फेस सभी को जानता हूँ तो अगर मुझे फेस दिखे तो मैं बता सकता हूँ क्या, क्योंकि प्रॉब्लम जैसे आई थी उस वजह से हर एक बंदा मेरे से कॉन्टेक्ट करता रहता था, भाई क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा, हम उनको डे बाई डे उनको बताते रहते थे कि हाँ जी ये इम्प्रूवमेंट हुई है, ये काम हुआ है। अभी देखो मैं एक आपको सिंपल सी चीज़ बताता हूँ, जो हमारा प्रोजेक्ट जिस वजह से अभी इस सिचुएशन पर खड़ा है कि कोई भी काम नहीं हो रहा, इसमें क्या था कि एक सोसाइटी स्टार्ट हुई, सिंपल हम वाले 7-8 मेंबर हम इकट्ठे हो गए, एक प्लानिंग करते हैं कि भाई हम एक लैंड परचेज करेंगे, ठीक है, उस लैंड से जो भी खर्चा होगा वो सब हम बिल बांट के देंगे, पर एक सोसाइटी स्टार्ट करेंगे, वो स्टार्ट होगी, उसमें और मेंबर जुड़ेंगे, उन बंदर और सेल की और मेंबर बढ़ गए, 25 एकड़ अप्रूव हो गया। 25 एकड़ के लिए अंदर क्या हुआ कि बंदे और भी आ गए इनके पास, हमने और भी 25 एकड़ का एक और CLU लिया, 25 एकड़ का एक और CLU लिया, काफिला वर्क कर 75 एकड़ के पास आके हम रुक गए, ठीक है जी। उसके बाद अब पहला 25 एकड़ हम लोगों ने बिल्कुल रेडी कर दिया, उसमें रोड, सीवरेज, वाटर स्टॉर्म सभी चीज कंप्लीट है, लेकिन पेंडेंसी किस चीज की है कि गमाडा की फीस रखती है। अभी जैसा कुछ बंदे कहते हैं हम पोजीशन किस भी यहाँ पे ले लें, आप तो यहाँ तो मकान नहीं बना सकते, लेकिन मकान बना सकते हैं, सिर्फ गमाडा को हमने 5 करोड़ रुपए देना है,
तीन करोड़ देना अभी, पहले 25 एकड़ के लिए 3 करोड़ देना अभी और 2 करोड़ देना हमें 2019 तक। अगर हम 3 करोड़ वो गमाड्डा को दे देते हैं तो हमें परमिशन मिल सकते हैं, हम लोग वहाँ पे मकान बना सकते हैं। लेकिन ये सोसाइटी होने के रीजन से पैसा हम जो कमेटी है या सोसाइटी है वो जेब से नहीं लगाएगी, जो मेंबर हमें पैसा देगा। अब हमने दिसंबर के अंदर ऑफर ऑफ पोजीशन लेटर निकाल दिए थे, आप कहने मतलब अगर एक बिल्डर होता तो वो कर दे लेकिन सोसाइटी किस चीज होने की वजह से आपको दिक्कत है? मनी सर्कुलेशन क्योंकि वो टेंपरेरी मेंबर से अभी मांगे चले जी। अभी 120 बंदों को हमने ऑफर ऑफ पोजीशन लेटर निकाले थे जिनके प्लॉट हमारे पास रेडी है, आप कभी साइट विजिट भी कर सकते हैं। उसमें क्या था, हमारे पास 7 करोड़ रुपए उन 120 बंदों से रिसीव होना है और हमने गमांडास में देने था सिर्फ 3 करोड़ देते, उनको परमिशन मिल जानी थी। तो ये एक सर्कुलेशन था, वो 4 करोड़ था हमने नेक्स्ट ब्लॉक में लगाना था, वहां से हमारे पास 17-18 करोड़ आना था। टोटल जो पूरे प्रोजेक्ट का एस्टिमेशन है वो ये है कि 114 करोड़ अभी हमने बंदों से रिसीव करना है। उसमें कुछ बंदे ऐसे भी हैं जिन्होंने अभी तक 10% ही पेमेंट दी है, कुछ ऐसे भी जिन्होंने 25% दी है, कुछ ऐसे भी हैं, बहुत से बंदे ऐसे जिन्होंने 90% दी हुई है। और उन 10-20% वालों की वजह से वो बेचारे 90% वाले, उन्होंने किसी ने अपने पर्सनल लोन लेकर पैसा दिया क्योंकि एक इस रेट पे प्लॉट जो मिल रहे थे वो अभी किसी के पास बैठ के बाहर खड़े रहे। जो भी आता है हम उनको डील करते हैं, बाकी कॉन्टैक्ट नंबर सभी को हमने दिए। अभी जैसे नफसीरत है सर का लड़का, पहले ये यहीं यहाँ नहीं था, मतलब अपने खेल में बिजी था, अपने पढ़ाई में बिजी था, हमने इसको छोटा था, हमने इसको इंटरफेरेंस नहीं की। आपको इस मैटर के बारे में कुछ भी नॉलेज है? आपने थोड़ी बहुत नॉलेज हुई है बिकॉज मेरा पहले बिल्कुल नहीं था। अब मैं अपनी स्टडीज वगैरह सब कुछ छोड़ के, अपनी गेम छोड़ के, मैं चेक खेल रहा था तो मैं सब कुछ छोड़ के अब इस लाइन में आया हूँ बिकॉज मेरे को पता है कि हम एक जगह से निकल सकते हैं अगर मेंबर हमसे कॉन्टेक्ट करते हैं, कुछ करते हैं, हम जो मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है वो क्लियर है। कि मेन मेंबर्स का आना है, तो मेंबर्स आएंगे हम उनको समझाएं जैसे, तो मेन हम उनके पास बात पहुँचाना चाहते हैं कि हम लोग भागे नहीं हैं, कहीं नहीं गए हैं, यहाँ पर बैठे हैं, हम बात कर रहे हैं। अगर मैं अपनी स्टडीज छोड़ के आया हूँ, सब कुछ छोड़ के मैं इस काम पर आकर बैठा हूँ तो कुछ तो है। कौन सी क्लास है? मैं फर्स्ट ईयर से सीखा पिक्चर गलत क्रिएट हो चुकी। उनके माइंड में यह है कि जो हमने इनको पैसा दिया वो गलत जगह इन्वेस्ट हो गया और जो हम देंगे वो भी गलत जगह इन्वेस्ट हो जाएगा। हमने उस चीज को पिक्चर क्रिएट करने के लिए, एक तो यह है कि कोई भी बंदा डाउट क्रिएट करता है भाई इन लोगों ने पैसा गलत किया, हम वो प्रूफ करने के लिए रेडी है कि हमने पैसा सही जगह लगाया। उसके लिए हमारे पास जो जो ब्रांड में गए हुए वो हम रिपोर्ट देने के लिए तैयार, जो हमारे पास रजिस्ट्री है NOCs है वो हम दिखाने के लिए रेडी, जो अप्रूवल्स है वो दिखाने के लिए रेडी है। अब रही फ्यूचर प्लानिंग यह है कि अगर आपके और मेरे बीच में कोई विवाद आ जाए, कोई भी मेंबर सभी हो गए, उसका या तो एक ही सोल्यूशन है कि मैं पीछे हट जाऊँ, यह है कि सॉल्यूशन है कि मैं आपके सामने फेस करूं, जो आपसे मैं ले रहा हूं कमिटमेंट वो आपके सामने शो करूं कि ये पैसा आपका यहां लगा। उसके लिए हमारे पास कुछ पॉलिसीज हैं जिसके लिए हम काम कर सकते हैं। एक तो अभी मार्केट के अंदर एक न्यू अकाउंट आया जिसके अंदर क्या रहता है कि इनपुट एक साइड, जैसे हमारे पास मेंबर से इनपुट आती है, आउटपुट जैसे हमने गमाड्डा को पेमेंट देनी है, बिजली बोर्ड को देनी है, जमींदारों को देनी है, तो वो क्या होगा कि वो परसेंटेज ऑलरेडी उस अकाउंट में मेंशन हो जाएंगे। मेंबर हमें पेमेंट नहीं करेगा, चेक जरूर आप अपने हमारे साइट पे देके जाएगा, ऑफिस में देके जाएगा, वो चेक हम उस अकाउंट में लगाएंगे कि जिससे कि बंदे का पैसा नेचुरली डिस्प्ले हो जाएगा कहाँ कहाँ जा रहा है, उन्हीं बंदों को जाएगा, वो परसेंटेज उसी तरह हम डिसाइड कर देंगे। एक तो सोल्यूशन ये है। दूसरा सोल्यूशन ये है कि बंदे जो भी हमें पैसा देगा, हमें जो भी ऑफिस ओपन होता है हमारा या हम साइड में रह के काम करते हैं, हम एक नोटिस बोर्ड तैयार करेंगे। मान लिया आज की डेट में हमारे पास 20 लाख रिसीव हुआ, 20 लाख रिसीव हो गया, वो नोटिस बोर्ड पर लगाएंगे भाई इस बंदे ने ये हमें इतनी पेमेंट दी और ये पेमेंट हमने यहाँ गवाड्डा को इतनी दे दी, उसका प्रूफ आपके साथ रसीद या बिल जो भी हो।